नानक दियां गुजियां रमज़ां नूं बेसमझ जमाना की जाने, जिस सब जग अपना समझ लिया अपना ते बगाना की जाने। उस कंसैप्ट दे उत्ते मैं समझांगा कि असी 8 साल तो 9 साल तो एक लगातार जिहड़ी है वह गलबात करदे आ रहे हैं। और उस संदर्भ दे विच अज भावें दुनिया दे विच कहर चल रहा, पर कहर दे बावजूद भी अपना ते बगाना की जाने। लगातार लैट शेयर मील इस साल दे विच एक प्रोग्राम नहीं है, 300 बंदियां 300 परिवारों का जिहड़ा राशन है वह हर महीने मेयर ऑफिस दे विच जर्सी सिटी लोड़वंदा वास्ते जिहड़ा वह पहुँचाया जाता है। और वह लैट शेयर मील की गल है, जेकर मैं समझांगा ठरदे बच्चों इंडिया दे विच ताकियां लवाउण दी गल है स्कूल दे विच, ते वह भी लैट शेयर मील का कम है। लैट शेयर मील अज न्यू जर्सी भाव कि जिथे असी खड़े हाँ, जितों पिछों ट्रेना भी गुजरदिया ने, और मैं समझांगा कि यह कोई इत्थे नहीं रहा, अज दुनिया दे कोने कोने दे विच बाजरे दे बी वांगू खिलर गया। गुरु घर दे हैड ग्रंथी, और मैं समझांगा कि एक बहुत वड्डे पद्धर दे उत्ते इंसानियत इन्हां ने अपने दिल दे विच जिहड़ी है वह बसाई हुई है। ज्ञानी गुरबचन सिंह जी जिन्हां दी अरदास दे विच भी असीं कहिंदे हुंदे कि बहुत वड्डी शक्ति है, और इस कंसैप्ट बारे सानू ज्ञानी गुरबचन सिंह जी जिहड़े वह विस्तार पूर्वक दस्सणगे कि किस ढंग नाल इह कंसैप्ट चल रहा। ज्ञानी गुरबचन सिंह जी। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ, ਜੋ ਇਹ ਚਲਾਈ ਹੋਈ ਪ੍ਰਥਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਲੰਗਰ ਦਾ ਇੱਕ ਚਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਇਹ ਵਰਦਾਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਜਰਸੀ ਸਿਟੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰਾਂ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ, ਇਹ ਹੋਰ ਵੀ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਅਤੇ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਦੀ ਜੋ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਦੀ ਜੋ ਇਹ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਦਾਤ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਵੰਡਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਸਫਲੇ ਕਰਨ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਹਰ ਕਰੇ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਇਹ ਜੋ ਵਰਦਾਨ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਣੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ, ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੇ ਹੀ ਚਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਸਰਬੱਤ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਬਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਓਂਕਾਰ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਔਰ ਸੇਵਾਦਾਰੀ ਬਣੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਈਕ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਦੱਸਣਗੇ ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦੇ ਆਗਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਖਿਆਲ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਇਸ ਖਿਆਲ ਨੇ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਬੀਜ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬੀਜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਓਂਕਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਵੇ। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਆਗਾਜ਼ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 10 ਤੋਂ ਨਹੀਂ 12 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ ਆਪਾਂ ਕਰਾਇਆ ਸੀਗਾ ਆਸਾ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਆਸਾ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਹੋ ਕੇ ਹਟਿਆ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਲੰਗਰ ਛਕਿਆ, ਤਾਂ ਲੰਗਰ ਛਕਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤਕਰੀਬਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਲੰਗਰ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਬਚ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤਾਂ ਲੰਗਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਲੰਗਰ ਹੁਣ ਬਣਾ ਕੇ ਸਿੱਟ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਹੀ, ਉਹ ਦਿਨ ਵੀ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਅਤੇ ਤਲਵਿੰਦਰ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਤਾਂ ਉਦਣ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਤੱਕ ਕਿੱਦਾਂ ਲੰਗਰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਉਦੋਂ। ਤਾਂ ਉਸ ਦਿਨੇ ਦਾਣੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜਰਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ੈਲਟਰ ਲੱਭਿਆ, ਉਹ ਸੀਗਾ ਹੋਬੋਕਨ ਦਾ ਸ਼ੈਲਟਰ। ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਸੀ।
वॉलंटियर करके आया 4 घंटे तो उत्थे मैंने 4 घंटे जो मैंने सुकून मिलया कि आ कम करने वाला आया तो होर नहीं। उस सोमवार को असी अगले उस वीक के सोमवार मैं 4 शेल्टर लभ लिया। 4 शेल्टर लभ के मैं 4 से परसनली जाना शुरू करता। परसनली गया पैटरसन गया हो इत जर्सी सिटी गया फिर हैकनसैक गया तो उत्थों फिर मैं फिर असी करना कर लिया शुरू। जो कर लिया शुरू तो फिर गुरु नानक देव जी के दे गुरपुरब से किया विसाखी से किया। उदो लिटशर ने मेल का नाम नहीं सी असी नाम नहीं सी को रख्या अं तो सिर्फ उन्हें खाना लेके जाते थे। वो खाना लेके जाई गया तो जो दूजा साल आया तो वो कहें भी आप ना रखते हैं ज अखबार फोटो लाने। मैं क्या बाबा नानक ने फोटो नहीं सी लाइया तो उन्हें नहीं सी किया। मैं क्या मैं फोटो लाने के बिल्कुल हक च नहीं गा तो ना असी लाई असी फिर कर लिया प्रोग्राम। तीजा साल आया तो साड़ियाँ फोटो पहले पता नहीं कितों लग गई अखबार के अपने आप तो यह कंसैप्ट बहरले अपने सिटिया भी पहुँच गया। तो उदो क्या भी जे इस कंसैप्ट का यह मतलब नहीं गा कि तुम अपनी मशहूरी करनी चाहते हैं। यह कंसैप्ट तो गुरु नानक देव जी का जिन्हें आपकों वंडांगे कंसैप्ट उन्ना ही अपनी किसी कौम चढ़ती कला जाऊगी कि इंसानियत का कंसैप्ट है किसी का कंसैप्ट तो परसनली है ही नहीं है। तो असी क्या चलो ठीक है। उस तो बाद फिर 4थे साल जाके नाम रखिया सी इहदा पहले तो बिना नाम तो चलिया है। साल हो गए हाँ जी तो फिर वो जो नाम जो रखिया फिर उस तो बाद 8 साल हो गए। उस तो पहला तो यह बिना नाम तो चलता रहा। तो फिर 1 शेल्टर 2 शेल्टर फिर काफिला बनता गया दुनिया इकट्ठी होंगी गई। हूँ तो महाराज जी सिरपाणा इतने नहीं बहुत कंट्रियाँ बहर भी आस्ट्रेलिया भी करते हैं इन्हों ऐसे दिन के उत्ते राइट कनेडा च करते हैं कैलीफोर्निया करते हैं। अपने जिहड़ा 250 परिवार दिल्ली बैठा जिहड़ा शरणार्थी परिवार आ जिन्हों पूरा स्पोंसर लिटशरे मिलती आ खाने तो ला के उन्होंने कपड़िया तक की जे तुहानू फोटो चाहिए तो मैं तुहानू भेज दाँगा राइट। वो शरणार्थी परिवार दिल्ली च बैठा उन्होंने तुम उन्होंने घर देखोगे कपड़े देखोगे तो तुहानू पता चलेगा कि एक ऑर्गनाइजेशन कर की रही है राइट। एक करन करवाने वाला महाराज आ सानू तो बस साढ़े मोहरे किया उन्हें साड़िया ड्यूटियां लाइया ने। मैं इस तो बाद कुछ नहीं कह सकता। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। भाई ओंकार सिंह इस गल दे वधाई दे पात्र है क्योंकि असी 2 दिन लगातार जिहड़ा 3 दिन तो प्रोग्राम भी कर रहे सी और असी दस रहे सी इस ऑर्गेनाइजेशन का चौधरी प्रधान सकत्तर कोई नहीं है। ये ऑर्गेनाइजेशन बाबे नानक की ऑर्गेनाइजेशन है और बाबा नानक ही इस ऑर्गेनाइजेशन के प्रधान ने और इस करके इस ऑर्गेनाइजेशन की चढ़ती कला अंदर लैके चलते हैं तुहानू कि किस ढंग के नाल जिहड़े आ खाने और किस ढंग के नाल जिहड़े आ वह अज के दिन के उत्ते पकवान जिहड़े आ वह डिलीवर भी हो रहे हैं चल भी रहे हैं और संगत किस तरह जुड़ी हुई है। खालसा जी फतेह। बहुत जी उत्साह है जी एक नवा ढंग आ गुरु नानक देव जी के गुरपुरब को मनाने के लिए जिते असी फूड प्रिपेयर करके जिते सू अपने बच्चों नाल जोड़ के जो नौजवानों में पूरा उत्साह है जी जिहड़े नीडी पीपल है अपने होमलैस शेल्टर के तो उन्होंने जो ट्रू अपने गुरु की गोलक गरीब का मूँह जो कॉन्सैप्ट है जी वो हो रहा जी तो पूरा नज़ारा लगे हुआ जी पूरा उत्साह है जी। इस बार जी अपने 75 ड्यू टू कोविड उदा हरेक बारी जो करीदा जी 200 to 250 शेल्टर होंदा पर इस ड्यू टू कोविड लिमिटेशन का करके CDC गाइडलाइनस करके 75 इस बारी कर रहे हैं जी। मेरा नाम प्रितपाल सिंह। वाहगुरू जी का खालसा वाहगुरू जी की फतेह। तुम सारे अच्छे वेख ही रहे हो कि किदा प्रोग्राम चल रहा कि सारे एक्साइटमेंट बहुत है तो आप CDC के सारे गाइडलाइन फॉलो कर रहे मास्क नाल तो वी आर ऑलसो इंश्योरिंग के जिथे भी आप लैके जा रहे हैं वो बंदे भी मास्क पा रहे हैं ग्लोव पा रहे सैनिटाइज ला रहे हैं तो बहुत जोरों शोरों नाल सेवा हो रही है। तो तुम आ सकते हो तो आओ नहीं तो डोनेट करना तो साड़ी वैबसाइट पर डोनेट करो letsshareameal.org। धन्यवाद। सेवा कर रहे हो किन्ने बंदे देख रहे हो बंदे आई जाते हैं जाई जाते हैं इस सेवा बारे की कहना चाहोगे? ये सेवा बहुत बढ़िया आ बड़ी उपरला कर रहे हैं साढ़े गुरु घर के
और ओंकार भाजी होनी रल मिल के सारी संगत बहुत वधिया उपराला कर रही आ। असीं उस वाहिगुरु का शुक्र करते हैं कि जिहड़ा इस धरती नूं आ के इत्थे सानूं लोकां नूं सारिआं नूं संगत नूं उन्होंने बल ते बुद्धि बख्शी है। इस बरे दे विच किस तरह बच्चे जिहड़े ने उह खाणा पैक कर रहे ने, किस तरह बॉक्स बनाए जा रहे ने, उह असीं देख रहे हां किन्ने फास्ट बेटा किन्ने चिर दे विच किन्ने बॉक्स एक बंदा बना लैंदा हैगा। Well, I'm so sorry. I'm sorry. Can you just say that in English? So, how many boxes you can make in 15 minutes? Oh, I'm pretty fast. I mean, I got upgraded to rice, so I can make probably like 50 boxes. 50 boxes in 15 minutes? Yeah, totally. Wow, wow, wow. More than that. Yeah. Right. I think so. I think so. I'm not counting. I'm just doing. आप इस मिशन के बारे में कुछ बताएंगे कि यहाँ कोई भी गुरु नानक जी देव जी के जो कंसेप्ट है उसमें कोई हिंदू मुस्लिम ईसाई कोई कंसेप्ट नहीं है, जहाँ इंसानियत का कंसेप्ट है। जरा हमारे कैमरे में बताइए इधर। या आई मीन देयर इज नो कंसेप्ट ऑफ हिंदू मुस्लिम एंड ऑल दोस थिंग्स, देयर इज नो कम्युनिटी कंसेप्ट, सो वी जस्ट कम एंड सर्व एज इज लाइक यू नो। I just came to know from my, you know, my work colleague, and since ever, like every year, I come and since then that year I start coming, and I serve actually. I'll bring my wife and my kids actually here to just to only for this occasion. So it's pretty good, and yeah, everybody should do it. Jis tang naal langar hall de vich puri seva chal rahi hai. साढ़े सिंह जड़े ने वो पूरी सेवा कर रहे हैं, और खास तौर के उत्ते अज की तरीक दे विच कोविड दे विच किसी नूं चेहरा भी दिखाने की लोड़ नहीं कि कौन सेवा कर रहा, श्रद्धा जिहड़ी है वो सेवा दे विच है। भाई साहब की कहोगे अज जिन्ना काम इत्थे कर रहे हो, किवें चल रहा काम, कदों तो चल रहा? वाहे खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। आपां जी सारे रल मिल के लगे हुए हाँ, तो कल शामी तो तैयारी असी तैयार की स्टार्ट की सी, तो नाल दी नाल बाहर साढ़े वॉलंटियर बॉक्सिस पैक कर रहे हैं। ऑलमोस्ट 2000 तो उत्ते बॉक्सिस पैक होके जा चुके हैं। उस तो पहला असी सवेरे नाश्ता भी टोरिया, तो दो बैचेस ब्रेकफास्ट दे जा चुके ने। इत्थे असी पास्ता सॉस बना रहे हैं, तो पास्ता सॉस जिहड़ी है, सो दिस टाइम साढ़े लंच बॉक्स विच वी हैव पास्ता एंड वी हैव फ्राइड राइस, तो कृपा सदके कम चंगा चल रहा है। चंगा चल रहा है। हाँ वाहेगुरु मेहर करे, बहुत वधिया चल रहा है। एज एस भाजी ने सैड की काफ़ी सारी डिलीवरियाँ जा चुकी है, तो इस बार असी कोशिश करके पिज़्ज़ा रखा सीगा, क्योंकि सानू ये भी लग रहा सीगा कि थोड़ी जी वॉलंटियर्स की घाट होएगी, क्योंकि सारे थोड़े थोड़ा सोचते हैं। फिर भी सानू बहुत हमवा के लोगों ने सेवा कर रहे हैं, आके इस लगे आ, तो सारी प्रिकॉशन ली जा रही है, तो नाले असी पिज़्ज़ा ही मंगाए हैं बाहरों, सो दैट कि सानू थोड़ा जा भी मतलब कि टाइम नाल दा प्रॉपर सारी जगह से डिलीवरी हो सके। दोस्तों बाबे नानक दा 20 रुपये दा लंगर जिहड़ा वो खत्म नहीं हो रहा, ना घट पै रहा, और इसे ढंग दे नाल मैं कहांगा कि किड्डा उत्साह है। और अज अमेरिका दे विच भी कोविड दे विच भी किसी गल की घाट जी नज़र नहीं आ रही। इधरले पासे पास्ते का सॉस बन रहा, और इधरले पासे सॉरी राइस बन रहे ने, और इस किचन दे विच पूरा काम जिहड़ा बड़े जोरां शोरां दे उत्ते चल रहा। तो भाई साहब की कहोगे अज? महाराज अज तो महाराज की बहुत कृपा हो रही है। देखो सारे सेवादार मतलब अपने अपने सेवावां तो लगे हुए ने, महाराज बहुत कृपा है, तो इदा ही चलता रहे। मैं कहना सारे साढ़े नाल जुड़ते जान, तो इदा ही सेवावां चलदियां रहन महाराज दियां। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। जिथे मैं ये समझांगा कि मैं ये पहला भी एक्सप्लेन कर चुका कि बच्चों के भी बहुत वड्डा उत्साह है। साढ़े नाल साड़ी बेटी हरलीन इस वेले जिहड़ी अपनी टीम के नाल डिलीवरीज कैसे जा रही ने, कित्थे कित्थे जा रही ने, किमें किमें अगे पहुँच रहा सारा कुछ, और उन्हों सारे नू बार मैनेज अपनी पूरी टीम दे नाल नेहा उन्हां दे नाल है हो रहे हैं। हरलीन किस तरह मैनेज कर रहे हो बेटा? असी जिहड़े भी कोई वॉलंटियर्स आउंदे आ साडे नाल पहलां साइन इन करदे आ, ते फिर असी उन्हां नू सब तो पहला पुछदे जे गड्डी हैगी आ नहीं, जे गड्डी हैगी आ उन्हां कोल फिर असी उन्हां दा गड्डी असी उन्हां दा नाम लिखदे आ, ते असी देखदे आ कि किन्ना क वड्डा लाइक साडा
ਸ਼ੈਲਟਰ ਆ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮੀਲ ਉੱਥੇ ਸਰਵ ਹੋਣੇ ਆ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਦੇ ਵਿੱਚ 30 ਮੀਲ ਆ ਅਤੇ ਕੋਈ ਕੋਈ 300 ਆ। ਸੋ ਇਹ ਲਾਈਕ ਟੇਕ ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਕ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀਆਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਭੇਜਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਸ ਲਾਈਕ ਗੱਡੀਆਂ ਬਸ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ। ਨੇਹਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬੇਟਾ ਗੱਡੀਆਂ ਨੂੰ, ਗੱਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ? ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਵਾਲੰਟੀਅਰਜ਼ ਜੋ ਆਤੇ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਡਿਪੈਂਡਿੰਗ ਔਨ ਉਨਕੀ ਗਾੜੀ ਕੀ ਸਾਈਜ਼ ਕਿਨ ਕੌਨ ਸੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਖਾਣਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੋ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਵੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕਿ ਡਰੋਪ ਹੈ ਤੋ ਵੀ ਸੈਂਡ ਵਨ ਪਰਸਨ, ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸਰਵ ਦੈਨ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਸੈਂਡ 3-4 ਪੀਪਲ, ਤੋ ਉਨ ਕੇਸ ਮੇ ਵੀ ਫਾਈਂਡ ਮੋਰ ਵਾਲੰਟੀਅਰਜ਼ ਜਿਸ ਕੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਫਿਰ ਸਮਟਾਈਮਸ ਜੋ ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਸਮਟਾਈਮਸ ਪੀਪਲ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੋ ਬੈਕ ਫੋਰ ਅ ਸੈਕੰਡ ਰਾਊਂਡ, ਵੀ ਸੈਂਡ ਦੈਮ ਫੋਰ ਅ ਸੈਕੰਡ ਰਾਊਂਡ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਲੋਟ ਆਫ chaos, a lot of back and forth, a lot of back and forth, and then we have people who are loading the food. So, you know, as you can see, we have cars just backing up. So, yeah. ਬਾਜ਼ ਟੀਵੀ ਇਸ ਸਮੁੱਚੀ ਕਾਇਨਾਤ ਔਰ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੇ ਇਸ ਕੰਸੈਪਟ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰੇ 'ਚ ਕੈਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਵੀ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਸੜਕ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਵੜਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਵੜਦਿਆਂ ਸਾਰ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਪਤਾ ਕਿ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨੇਹਾ ਐਂਡ ਹਰਲੀਨ ਐਂਡ ਆਲ ਫਰੈਂਡਸ, ਸਲਿਊਟ ਯੂ ਗਾਈਸ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਹੀ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਮੁਕੇਸ਼ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਮੁਕੇਸ਼ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਗੇਮਸ ਹੋਣ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਆਪਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਦਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੁਕੇਸ਼ ਜੀ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜਰਸੀ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾਨਵਤਾ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਕਹੋ? ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਹੀਏ ਕਿ ਕੋਈ ਵਰਡਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਥੈਂਕਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਕਿ ਉਸ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦ ਕਰ ਸਕੇ, ਉਹ ਮਾਲਕ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸੇਵਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਵਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਸ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਲਸ਼ਰ ਮਿਲ ਚਲਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਸ ਉਹਦੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜੇ ਮਿਲ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਪਿਆਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਮਾਲਕ ਸੇਵਾ ਬਖਸ਼ੀ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕੀਏ ਬਾਕੀ ਜੀ। ਮੁਕੇਸ਼ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰਲੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੀਨ ਦਿਖਾਏ ਨੇ, ਬਾਹਰਲੇ ਵੀ ਸੀਨ ਦਿਖਾਏ ਨੇ, ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਮੂੰਹ ਬੋਲ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਕਿ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੁਕਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਸਿਰਫ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੀਣ ਦਾ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਇੱਕ ਮਕਸਦ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਕੈਂਪਸ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਰਿਫਿਊਜ਼ੀ ਕੈਂਪ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋਣ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਾਤ ਪਾਤ ਦੀ ਭਿੰਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੀ। ਵਿਦਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਲੈਟ ਸ਼ੇਅਰ ਮੀਲ ਦੀ ਇਸ ਗਰਾਊਂਡ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਾਗਾਂ ਭਰੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰ ਪਾਏ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।